वो कहाँ गए लास्ट वाला? वो ना आ रहा हैं? लास्ट वाला ना आ रहा के? रुको तो सही यार, तुम ऐसे चल दिया मुँह छोड़ के। कहाँ तक चल रहा है? हिरनिया तक हैं? देखो भाई हम 7 तक छोड़ कर आए हिरनिया तक। हमारी डील हुई है 10-10 रुपया की। पैदल चलूँगा फिर भी 10 है, साथ में चलूँगा फिर भी 10 है। और देखिए एक हमारी वीडियो और बनाई दिया।